दोस्तों, जब अजय देवगन स्कूल में थे, वह एक आम बच्चों की तरह हर रोज एक दाबेली वाले के पास जाया करता था और कहते थे, अंकल पहचाना क्या? वह दाबेली वाला अजय को उधार में दाबेली दे दिया करता था। इतना बड़ा स्टार बनने के बाद अजय देवगन को उस दाबेली वाले अंकल की याद आई, इसलिए अपना ईगो और रुतबा छोड़कर अचानक उसी दाबेली वाले के पास पहुंच गए, जो आज भी वही दाबेली बेच रहा था। गाड़ी से उतरते ही अजय ने कहा, हाय अंकल पहचाना क्या? यह सुनकर दाबेली वाले ने कहा, हाँ पहचान लिया, लेकिन आज मैं दाबेली उधार में नहीं दूंगा। अजय हंसकर बोले, आज कुछ लेने नहीं देने आया हूँ। उन्होंने कहा, आप रोज धूप में खड़े होकर दाबेली बेचते हो, आज से आप इस दुकान में बैठकर दाबेली बेचिए। नई दुकान देखकर दाबेली वाले की आंखों में आंसू आ गए। अजय ने मुस्कुराते हुए कहा, अंकल आज मुझे दाबेली नहीं खिलाओगे? दुकान वाले ने तुरंत अजय के लिए एक प्लेट दाबेली बनाई।